हेलो गाइज एंड वेलकम बैक टू द चैनल अगेन। दोबारा से आपके चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आई एम बैक विथ अनदर वेरी इंटरेस्टिंग DIY वीडियो वेर आई वुड बी रीबिल्डिंग माई मोटरसाइकिल्स फ्रंट ब्रेक्स विच इज़ अ हाइड्रोलिक ब्रेक एंड अ डिस्क ब्रेक। तो शुरू करते हैं, पहले मास्टर सिलेंडर जहाँ पे बैठता है उसको निकाल लेते हैं। सो वॉट आई एम डूइंग हियर इज़ आई एम रिमूविंग द मास्टर सिलेंडर पार्ट ऑफ द मोटरसाइकिल। सिंपल से दो स्क्रू होते हैं जिसके अंदर की ऑयल चैम्बर होता है, ऑयल रिजर्वायर होता है, उसको पहले निकाल लेंगे। बाय द वे दिस बाइक इज़ 11 years old and it has run about 90,000 plus kilometers. तो काफ़ी टाइम से जो है ये unattended रहा है, maintain नहीं हुआ है। So we have to completely rebuild this part because the oil is all gone. It has turned into gel and also the braking is completely lost now. There is no braking power in the front brakes for this bike. Relatively a simple process to remove the oil reservoir cover. There are about three parts. One is a metallic cover, inside that there is a plastic or a fiber cover, and then there is a rubber diaphragm which has to be removed. You can clearly observe that the oil has turned into gel. It is no more in the liquid form, it has become gel. Due to the lack of maintenance, it has absorbed a lot of water. तो जो brake fluid है उसमें काफ़ी सारा पानी जो है वो absorb हो चुका है, because brake fluids are hygroscopic in nature. इनको हर दो साल में बदलना होता है, जो कि मैंने नहीं किया है, जिसके वजह से ये हाल है brake fluid का। I am removing the whole assembly to clean the whole part first and then we'll go with the installation process. So पहले अच्छे से साफ कर लेना है, इसके लिए हम लोग पूरे असेंबली को पहले निकाल लेंगे बाहर, उसके बाद हम लोग असेंबलिंग करेंगे। पहले सफाई ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए सफाई कर लेते हैं। By the way, the bike already was running .4 type of brake oil. मैंने already .4 यूज़ कर रखा था, आज से लगभग 7 से 8 साल पहले मैंने इसको .4 में चेंज कर लिया था, और अब भी जो है .4 ही हम डालेंगे। सो वी आर नॉट गोइंग टू मिक्स .3 एंड .4 व्हेन इट कम्स टू ब्रेक फ्लूइड्स। विल कंटिन्यू विद द .4 फ्लूइड दैट वाज ऑलरेडी यूज्ड इन द मोटरसाइकिल। Here I am using a brake cleaner for the cleaning part. So all I am doing is spraying the brake cleaner and then I'll use some toothbrush to clean the deposits. तो brake cleaner को मैं use कर रहा हूँ, brake cleaner बहुत efficiently साफ करता है, इसलिए मैं brake cleaner ही use कर रहा हूँ, और toothbrush से बाकी जो चीज़ें हैं जिसको रगड़ने वाला काम है वो toothbrush से मैं कर रहा हूँ, ताकि जो अच्छे से parts है brake के वो साफ़ हो जाए और clean हो जाए before installing it back. Generous amount of brake cleaner has to be used in order to get rid of the deposits that has formed over these many years. अच्छे से जो brake cleaner है उसको use करना है, अच्छे से इस part को साफ करने के लिए, in fact सारे parts को साफ करने के लिए। Sufficient amount of brake cleaner आप आपके पास रखिए before attempting these kind of jobs. Just keep in mind that the better we clean it, the better is going to be the outcome of the whole process. जितना अच्छे से हम साफ करेंगे उतना अच्छा जो है इस जॉब का या ये जो काम हम कर रहे हैं उसका आउटपुट आने वाला है, इसलिए सफाई में बिल्कुल कोई कंजूसी नहीं करनी है, बहुत अच्छे से साफ कर लेना है सारे पार्ट्स को। Where we would be removing the master cylinder assembly. तो master cylinder assembly को हमको अब बाहर निकालना है, क्योंकि ये जो master cylinder है ये leak हो चुका है, और leak होने की वजह से वहाँ से oil भी leak हो रहा है और बिल्कुल braking जो है वो ख़त्म हो चुका है। So we have to remove the master cylinder assembly and we are going to use a circlip puller to get rid of the circlip that holds the master cylinder into place.
And before doing any of that, we are going to wipe off any excess dirt or oil that is present at those locations. And that's what the circlip looks like, and the circlip puller is really helpful to pull out the circlip, post which we are going to remove the master cylinder assembly, which is loaded by a spring inside. तो सर्क्लिप पुलर के यूज़ से हम लोग जो है सर्क्लिप को निकाल लेंगे और मास्टर सिलेंडर को भी निकाल लेंगे, जो कि स्प्रिंग लोडेड होता है, अंदर एक स्प्रिंग होती है, उसको भी निकाल लेंगे और उसको भी अच्छे से साफ कर लेंगे। Now it's time to install a new master cylinder assembly. So ये है master cylinder assembly, नया वाला part number आप देख सकते हो screen पे, और उसको अब हम install करेंगे बिल्कुल reverse order में जैसे हमने इसको निकाला है. A new master cylinder assembly will make sure that the braking is optimum and it performs the best. So नया master cylinder assembly हम install करेंगे जिससे कि हमारा जो braking है वो बिल्कुल optimum और best हो जाएगा, बिल्कुल ब्रांड न्यू मोटरसाइकिल जैसा। सो पोस्ट माउंटिंग द मास्टर सिलेंडर असेंबली और द स्प्रिंग ऑफ द मास्टर सिलेंडर असेंबली, वी आर गोइंग टू ल्यूब्रिकेट द मास्टर सिलेंडर यूजिंग सम डॉट फोर ऑयल। डॉट फोर ब्रेक फ्लूइड से हम लोग जो मास्टर सिलेंडर है और उसका जो रबर है उसको लुब्रिकेट कर लेंगे उसको इंस्टॉल करने से पहले, उससे जो है डैमेज मिनिमम होगा और जो इंस्टॉलेशन है वो बिल्कुल परफेक्टली होगा। दोबारा से हम लोग सर्क्लिप पुलर या सर्क्लिप रिमूवर से ही सर्क्लिप को इंस्टॉल करेंगे। इट इज़ बेस्ट एडवाइस टू यूज सर्क्लिप पुलर फॉर इंस्टॉलिंग बैक द सर्क्लिप, ब्रांड न्यू सर्क्लिप ऑफ द न्यू मास्टर सिलेंडर असेंबली। Just be a little careful over here because circlips are easy to lose as they are under certain tension. When you try to compress them using the circlip puller or the circlip remover, they tend to fly away. तो थोड़ा ध्यान देना है, नहीं तो circlip कभी कभी जो है प्रेशर के वजह से उड़ के निकल जाता है और फिर मिलता नहीं है, इसलिए थोड़ा ध्यान से ये वाला काम करना है ताकि circlip जो है वो प्रेशर में आके निकल ना जाए हाथ से। After installing the circlip, make sure it is sit properly. अच्छे से चेक करना है circlip बैठ गया या नहीं, उसके बाद हम आगे के जो पार्ट्स है वो इंस्टॉल कर सकते हैं। और अब हम इंस्टॉल कर देंगे जो ब्रेक के बाकी के पार्ट है, और ब्रेक लीवर भी साथ में हम इंस्टॉल कर देंगे। बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है और काफ़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड है, थोड़ा सा ध्यान दे के करना है ताकि हम प्रोसेस को मैसअप ना कर ले और अच्छे से जो है इंस्टॉलेशन हमारा हो जाए। आई एम यूजिंग अ सिलिकॉन स्प्रे टू लुब्रिकेट द एरिया। दिस इज बेसिकली अ चेन ल्यूब विच इज सिलिकॉन बेस्ड एंड आई एम यूजिंग दैट टू लुब्रिकेट दिस एरिया। इससे होता यह है कि लुब्रिकेशन वहाँ मेंटेन रहता है, ड्राई नहीं हो जाता है ब्रेक लीवर वाला एरिया। तो ये ऑप्शनल स्टेप है, आप ग्रीस भी यूज़ कर सकते हैं या कोई और ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे सिलिकॉन स्प्रे यूज़ किया फॉर द लुब्रिकेशन पार्ट ऑफ थिंग्स। नाउ आई एम इंस्टॉलिंग द ब्रेक लीवर। दिस इज द मेन बोल्ट दैट होल्ड्स द ब्रेक लीवर इन टू प्लेस। तो अब ब्रेक लीवर को इंस्टॉल कर रहा हूँ मैं और जो मेन बोल्ट है उसको कस रहा हूँ। नीचे से एक 10 नंबर का नट होता है, उसे भी लगाना होता है। पहले ऊपर से स्क्रू कर लेना है और फिर नीचे से नट लग जाएगा। वंस ऑल दिस प्रोसेसेस आर कंप्लीट, वी विल फिल द डॉट फोर ब्रेक फ्लूइड। हम लोग डॉट फोर ब्रेक फ्लूइड डाल देंगे
और फिर धीरे धीरे जो है ब्रेक का जो पंपिंग वाला पार्ट है वो हम स्टार्ट करेंगे। ब्रेक पंपिंग बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ब्रेक को पंप करने से जो एयर बबल्स है वो एस्केप हो जाते हैं। सो ब्रेक पंपिंग इज़ अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट स्टेप। इट रिलीजेज और रिमूव्स एनी एयर बबल दैट इज़ प्रेजेंट इन द सिस्टम। वी हैव टू मेक श्योर वी पंप द ब्रेक्स प्रॉपरली। Now we come to the bottom part of the brakes where I am removing the caliper. तो caliper को निकाल के brake pads भी change करेंगे क्योंकि काफ़ी पुराना हो चुका है और pads घिस चुके हैं, तो उसको भी replace करेंगे। जब हम brake को rebuild कर ही रहे हैं तो हर चीज़ को बदल लेना better है ताकि नया brake feel आ जाए। So I am removing the brake pads. So basically I am replacing the brake pads. ब्रेक पैड को मैं रिप्लेस कर रहा हूँ, उसके लिए कैलिपर पहले निकालेंगे और फिर ब्रेक पैड्स भी हम बदल देंगे। Now we'll go ahead and remove or replace the brake pads. हम brake pads अब replace कर देंगे, caliper बाहर आ चुका है। और brake pad को बदलने के बाद एक ही काम बचता है, वो है brake को pump करके सारा जो oil bubble है उसको बाहर निकालना। I am pushing back the cylinders in the caliper. Caliper के जो cylinders है वो बाहर की तरफ आ जाते हैं जैसे जैसे brake pads wear out होते हैं, उसको धकेल के अंदर भेजना है फिर से। उसके बाद जो है new brake pads सही से जगह पर बैठ जाएंगे। These are the new brake pads which I am going to install. The older ones are pretty worn out. I'll just show you the comparison between the old and the new. Also, if your brake pads are not completely worn out, they become harder with usage. तो यूज़ करते करते जो ब्रेक पैड्स है वो हार्ड हो जाते हैं, इसलिए उसको टाइम टू टाइम रिप्लेस करना होता है। इस बाइक के केस में लगभग 7 से 8 साल पुराना है ये ब्रेक पैड, तो इसको चेंज करना ज़रूरी था, तो हम उसको भी रिप्लेस कर देंगे। And our brake pad is in place. We have put back the pins in place. There are 2 pins that go and hold the brake pads into place. We have to make sure that we install them in the correct order. Correct order में लगाना है और उससे जो brake pads है वो properly install हो जाएंगे। Now we'll install the caliper into its place. Caliper को वापस से लगा देंगे, उसके बाद brake pumping हम start करेंगे। As I mentioned before, we are using DOT-4 brake fluid in this braking system. हम DOT-4 brake fluid use कर रहे हैं, so जो reservoir है उसको भरते जाना है और जैसे जैसे हम pump करेंगे air bubbles बाहर आती रहेंगी और जो brake fluid है उसका level नीचे जाता रहेगा। नीचे से वैसे हमने drain plug खुला रखा है ताकि जो oil है वो नीचे से निकलता जाए, उसी से जो air bubbles है वो सारा escape हो जाता है। So I have kept the drain plug open in order to pump the brake fluid and to remove all the air bubbles. What I'm doing here is I'm pouring in more DOT-4 brake fluid from the top into the reservoir and I'm pumping the brakes, so the oil is coming out from the bottom near the caliper, and that way we are eliminating all the air bubbles that are introduced into the system.
द प्रोसेस ऑफ ब्रेक ब्लीडिंग और पंपिंग इज अ लिटिल टीडियस. यू माइट हैव टू रिपीट इट अ कपल ऑफ टाइम्स टू अचीव द बेस्ट रिजल्ट्स. सो थोड़ा टाइम लेके इसको कीजिए और अच्छे से जो है पूरे सिस्टम में से सारा एयर बबल को आप एलिमिनेट कर दीजिए. Once the bleeding process is completed, we can lock the drain plug and then we can also install the cap for the brake fluid reservoir. तो जैसे ही complete हो जाएगा pumping या bleeding, उसके बाद हम reservoir का जो cap है उसको लगा देंगे और पूरे system को seal कर देंगे. If you have watched the video till here, I hope you have liked it and you have learned something new. If you did, do give it a thumbs up and share it with your friends and family. अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा, और अगर सब्सक्राइब कर रखा है तो कमेंट करके बताइएगा कैसे लगा आपको वीडियो. थैंक्स अगेन फॉर वॉचिंग द वीडियो. हैव अ नाइस डे.